Good morning, students. We are back with our online class. This is lecture for class 10, subject SST, and in that we are going to study geography. जैसा कि आप जानते हो, as you all know, in last two lectures we had studied about history part, chapter 1, Mahajanapads, then Janapads of Rajasthan, and then we had seen what Mauryan Empire, right? So much of the part of that chapter is also remaining, but वो हम कभी दूसरे lecture में continue करेंगे. And now we are starting up with our geography part, and the chapter is lesson number 8, water resources. Therefore, I have a question for you all. Water resources. How many percent of land of earth is covered with water? How much is land? And उसमें भी fresh water पीने लायक पानी हमारे लिए कितना है? और how to manage excess of water which we receive through rain? How to make water management? This is what we are going to study in this chapter. Okay. Therefore, what is the most basic of all the information? क्या सबसे basic क्या है? Earth 71% water and 29% land. ये सबसे basic knowledge हमको बचपन से ही होता है कि हमारे earth का जो पूरा जो earth है उसपे पानी ज़्यादा है और land का ratio कम है और उसपे पानी का ratio कितना है? 71% and land का ratio है 29%. उसमें भी अब हम पानी के ratio को आगे आगे देखेंगे कि वो और कितना divided है आगे. Therefore, if we consider this whole 71%, इस 71% में कितने percent बहुत salty water है आधे से ज़्यादा तो earth पे, तो उसमें कितना है? 97% oceans और seas में है. इस 71% को अगर 100% consider करके हम देखें तो उसमें 97% oceans है and 3% उसमें से fresh water. Fresh means वो जो पीने लायक पानी होता है जिसमें कोई saltiness नहीं होती, saline नहीं होता है वो पानी, right? Then in this 3%, now we are going to see about this 3%. इस 3% का division कैसे होता है? तो इस 3% को जब हम पूरा 100% पूरा 1 मार के चलेंगे तो इसमें 79% आपके ice caps मतलब snow, glaciers, ice caps जैसे Antarctica में बहुत सारे ice caps हैं, North Pole, Arctic region, Greenland, Canada, Alaska, Denmark, Norway, inside या Russia side, Siberia side, बहुत सारे जो ice के form में जो हमारे पास available है पानी, वो हम directly consume तो नहीं कर सकते, we cannot drink that water, right? So how much percent of water is there in present in form of ice caps? It is 79%. And in that we have 29% groundwater. Is 3% fresh water में 79% ice caps है और 29% groundwater है. Ground जमीन पे जो पानी आजकल हम ट्यूबवेल और लगाते हैं ना, हैंडपंप्स एंड ऑल पे यूजिंग और थ्रू बोरवेल्स वी आर यूजिंग वॉट ग्राउंड वाटर. वी आर एक्सप्लॉइटिंग ग्राउंड वाटर. सो नाउ 29% ग्राउंड वाटर, 79% आइस कैप्स एंड इन दैट वी हैव 1% वाटर अवेलेबल एज सरफेस वाटर. उसमें भी इस 3% में भी सिर्फ उसका 100% जब कंसिडर करते हैं तो उसमें भी सिर्फ 1% पानी ऐसा है जो हमारे लिए एक्सेसिबल है, डायरेक्टली हम उसको पानी के रूप में देख सकते हैं. लाइक आइस कैप्स तो सॉलिड फॉर्म, आइस कैसे होता है? सॉलिड इन फॉर्म. सो दैट इज इन सॉलिड फॉर्म. ग्राउंड वाटर इट इज नॉट विजिबल टू आर आइस, इट इज बीनीथ द ग्राउंड, राइट? इट इज बीनीथ द ग्राउंड सो इट इज नॉट विजिबल. और उसमें भी सिर्फ 1% पानी ऐसा है विच इज एक्सेसिबल ऑन सरफेस वाटर. तो इस 1% का आप डिविजन देखते हैं यहाँ पे, उसमें भी 52% इट इज देयर इन फॉर्म ऑफ लेक्स, राइट? लेक्स, वैलीज, उसके फॉर्म में 52% है. जैसे हमारे इंडिया में कितने सारे लेक्स हैं, जैसे कि सांभर लेक, चिल्का लेक, गंगीनाथ, पुलीगढ़, बहुत सारे लेक्स हैं ना. सो उन लेक के फॉर्म में या वैलीज के फॉर्म में हमारे पास कितने परसेंट वाटर है? वेरस 52% ऑफ वाटर इन फॉर्म्स ऑफ लेक्स. एंड देन 38% वी हैव इन फॉर्म ऑफ सॉइल मॉइस्चर. जैसे सॉइल अपने गीला पर होता है ना, मिट्टी में, यू नो इट इज बेल्ट इन फॉर्म. सो देर इज मॉइस्चर इन द
that soil. So in that form of soil moisture we have water 38%. Soil holds water up to 38%, and in air in form of water vapor we all have water, so that is up to 8%, and rest of remaining 1% is in form of rivers, Ganga, Brahmaputra, all those rivers like Krishna, Godavari, and many more. And water within living organisms, like hum jo living organisms, we living organisms, our body is also composed of water. So all the living organisms on this earth, on this planet, hold 1% of water in them. So this was the division of water, and you have to be very aware about the division of water. कि how much is available for us? सबसे ज़्यादा पानी fresh water किसमें है? Ice caps में है, फिर ground water में है, और उसमें भी देखें तो फिर lakes में है, soil moisture. So you have to be aware about the division of water कि किस form में कितना पानी है, और हम इंसानों के लिए पीने लायक पानी किस form में ज़्यादा है और किस form में नहीं है. Therefore now most important part of this chapter is water management. Water management, why is it important? Water को हम कैसे मैनेज कर सकते हैं? जैसे बहुत सारा पानी नदी रेन के रेन होती है बहुत सारी, और बहुत सारा पानी ग्राउंड पे गिरता है. देयर इज एक्सेस ऑफ रेन एंड सो मच ऑफ लॉट ऑफ वाटर फॉल्स ऑन लैंड एंड इट फ्लोज सिंपली इन टू द नालास एंड इन टू रिवर्स एंड देन इट गोज एंड मीट्स इन टू द sea or ocean, and that water gets wasted because ultimately it turns to be saline. Ultimately वो पानी कैसा हो जाता है? Salty हो जाता है और waste हो जाता है. तो पानी को, water को manage करना क्यों जरूरी है? बहुत सारी rain ज़्यादा हुई है तो बाढ़ आ जाएगी, rain बहुत कम हुई है तो आपके वहाँ पर drought अकाल हो जाएगा, पानी की कमी हो जाएगी, right? So बहुत सारे situations को manage करने के लिए हमें पानी का, water का management करना पड़ता है. Water management is very important. It is this steps of water management are taken by central government or state government, and even community means we people also can take the initiative. Therefore now importance, what is the importance of water management? To tackle the problems of famine. Famine is problem due to shortage of food. Jaise if there will be no rain, there will be no agriculture, and there will be shortage of food grains. So there will be the situation of famine. ठीक है? And drought, अकाल, पानी की कमी से जो होता है due to uncertainty of rain. बारिश नहीं होगी तो ये दोनों सिचुएशन होंगे. And next to avoid flood due to excess rainfall. And if there will be excess rainfall, we will have problem of flood. Therefore, this both situations, इनको हम कैसे manage कर सकते हैं? अगर हम पानी या पानी के ऊपर उसके बहाव को रोकने के लिए डैम बना दें तो वो वाटर मैनेज हो जाएगा. इफ देयर विल बी लेस रेनफॉल तो डैम्स कैन प्रोवाइड वाटर टू दैट विलेज और प्लेस, एंड इफ देयर विल बी एक्सेस रेनफॉल तो डैम्स विल स्टोर द वाटर, और जब जरूरत होगी तब वो पानी जरूरतमंदों को, जैसे उस गाँव को या उस जगह को दिया जाएगा. सो बोथ द सिचुएशन डैम्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, एंड यू गेट द इम्पॉर्टेंस ऑफ water management. To support electricity generation, as you all know that electricity is generated through water, so it supports electricity generation. Irrigation, farms के लिए पानी देना, cropping को, agriculture को, तो irrigation, for irrigation adequate amount of water is required, and that water can be accessed through dams, right? And fisheries, for the proper management of fishing and all, प्रॉपर फ्लो ऑफ वाटर इज रिक्वायर्ड. पानी का बहाव सही होना चाहिए तभी उसमें फिशिंग हो पाएगी, फिशरीज के लिए, मछुआरों के लिए. तो उसके लिए भी वाटर मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा जरूरी है. टू प्रोवाइड एडिक्वेट सप्लाई ऑफ ड्रिंकिंग वाटर, सो टू वाटर मैनेजमेंट वी कैन हैव इनफ और सफिशियंट सप्लाई ऑफ ड्रिंकिंग वाटर फॉर ऑल द सिटीजन ऑफ कंट्री और फॉर ऑल द पीपल हु आर सोसाइटी. टू कीप एनवायरमेंटल बैलेंस, एंड इफ दैट इज adequate amount of water everywhere, so there will be balance in the environment, there will be enough flora, and it will support fauna also. जैसे animals को भी पानी चाहिए होता है, humans को भी पानी चाहिए होता है, plants को भी पानी चाहिए होता है. तो environment में balance बनाने के लिए पानी का management करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है. So all this
water to that place in sufficient quantity. So by lending hands, water management is possible. Like our first Prime Minister Jawaharlal Nehru called dams as the temples of modern India. Because if you want to develop your economy, कहीं भी आपको अगर अपने कंट्री को डेवलप करना है तो वहाँ पे पानी की सप्लाई सफिशियंट होनी चाहिए. सो जवाहरलाल नेहरू कॉल्ड डैम्स एज द टेम्पल्स ऑफ मॉडर्न इंडिया. सो देर आर सम प्रोजेक्ट्स लाइक दिस मल्टीपर्पज हेडर प्रोजेक्ट्स जिन्हें हम डैम्स बोलते हैं कॉमन लैंग्वेज में. सम आर बिल्ड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट एंड सम आर इम्प्लीमेंटेड बाय स्टेट गवर्नमेंट और विद कॉम्बिनेशन ऑफ वन और टू और थ्री स्टेट गवर्नमेंट. जिन जिन स्टेट से वो रिवर बहती है या जिन एरियाज को वो रिवर ड्रेन करती है. डू यू गेट दिस? सो नाउ दिस प्रोजेक्ट बाय सेंट्रल गवर्नमेंट आर एंटायरली फंडेड एंड इम्प्लीमेंटेड एंड डेवलप्ड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट. लाइक भाखड़े नांगल प्रोजेक्ट, दिस इज ऑन सतलज रिवर, इट इज इन हिमाचल प्रदेश, राइट. दी हांड, दिस इज ऑल्सो इन नॉर्थ इंडिया. दामोदर वैली प्रोजेक्ट, दिस इज इन on the Damodar River in West Bengal. Hirakud Dam, this is the world's longest dam and this project is in Orissa on Mahanadi River. Kosi, this river flows through Bihar and this project, Kosi River project, is also on Kosi River. Tehri Dam, it is in Uttarakhand. So these are some of the examples of central government projects. There are some various other projects also. Inke bawajood bhi bahut saare dusre projects सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा बनाए जा चुके हैं. दिस आर सम ऑफ द एग्जांपल्स. सच इज सेम इज फॉर स्टेट गवर्नमेंट. व्हाई आई एम प्रोवाइडिंग यू, क्योंकि इफ यू आर हैविंग एन एमसीक्यू, सो अगर आपको पता है कि कौन सा प्रोजेक्ट कौन से स्टेट में है तो इट विल बी वेरी इजी फॉर यू पीपल टू फिगर आउट, राइट. सो विच आर द प्रोजेक्ट्स बाय स्टेट गवर्नमेंट? चंबल वैली प्रोजेक्ट, दिस इज इन राजस्थान. नागार्जुन सागर प्रोजेक्ट, दिस इज इन आंध्र प्रदेश. तुंगभद्रा रिवर प्रोजेक्ट, आंध्र प्रदेश एंड कर्नाटका, बोथ दिस स्टेट शेयर द वाटर ऑफ तुंगभद्रा डैम. सरदार सरोवर, दिस इज वेरी रिसेंटली बिफोर टू और थ्री इयर्स दिस डैम वाज इनॉग्रेटेड एंड इट शेयर्स वाटर टू द स्टेट्स ऑफ गुजरात, मध्य प्रदेश एंड राजस्थान. नेक्स्ट मयूराक्षी एंड फरक्का प्रोजेक्ट, दिस इज इन वेस्ट बंगाल. माही रिवर प्रोजेक्ट, गुजरात एंड राजस्थान. गंडक रिवर प्रोजेक्ट, दिस इज इन बिहार एंड यूपी. मचकुंडा डैम, दिस इज इन आंध्र प्रदेश एंड ओडिशा स्टेट. सो दिस बोथ वर सम ऑफ द एग्जांपल्स ऑफ प्रोजेक्ट्स इंप्लीमेंटेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट एंड दिस आर बाय स्टेट गवर्नमेंट. आई होप यू विल मेमोराइज इट ऑल. दिस आर द, और ये सारा जो भी मैंने बोर्ड पे लिखा है, यू विल नोट डाउन इन योर कॉपी ऑफ ज्योग्राफी सेक्शन. ये ज्योग्राफी सेक्शन में आपको लिखना है. एंड इन दिस नेक्स्ट ऑनलाइन सेशन वी विल स्टडी अबाउट सम ऑफ द इम्पॉर्टेंट रिवर प्रोजेक्ट्स लाइक द भाखड़े नांगल प्रोजेक्ट, दामोदर वैली प्रोजेक्ट, हीराकुंड प्रोजेक्ट, चंबल वैली प्रोजेक्ट एंड मेनी मोर. थैंक यू.